हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप जब बैक साइड करते हो तो जो टच का साउंड आता है ना, टिक टिक टिक, वो खत्म हो जाएगा। तरीका आपको समझाऊंगा, अगर आप एंड तक बने रहे तो आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी आसानी तरीके से। सही है। आपने सबसे पहले क्या करना है, अपने मोबाइल की जो सेटिंग होती है वहां पे आपने चले जाना है। सही है। आप जब अपने मोबाइल की सेटिंग पे चले जाना है तो आपने थोड़ा सा कर लेना है स्क्रॉल। आप जैसे ही थोड़ा सा करेंगे स्क्रॉल तो आपको यहाँ पे मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। आपने ढूंढना है साउंड एंड वाइब्रेशन, जहाँ पे वहां पे आपने क्लिक कर लेना है। सही है। मेरे को मिल गया है, मैंने इस पे क्लिक कर लिया, साउंड एंड वाइब्रेशन। सही है। यहाँ पे आपके सामने एक और सेटिंग ओपन हो जाएगी। सही है। आपने थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। आप थोड़ा सा जब स्क्रॉल करेंगे तो आपने ढूंढना है साउंड, टच साउंड। सही है। टच साउंड फीडबैक आपने वही ढूंढना है। सही है। सही है। हम कर लेते हैं थोड़ा सा स्क्रॉल और ढूंढ लेते हैं। सही है। ये टच वाइब्रेशन, सॉरी टच साउंड नहीं, टच वाइब्रेशन आपको ढूंढना है। सही है। आप टच वाइब्रेशन जैसे ढूंढेंगे, सही है, अगर ये ऑन होगा तभी आपको जो है ना बैक का आप जैसे करते हो आपको आवाज आती है। अगर ये ऑफ होगा तो आपको आवाज नहीं आएगी। सही है। ये ऑन है, जैसे टच वाइब्रेशन ऑन है तभी मेरे को जो पीछे करता हूं तो आवाज आती है। अगर मैं इसको ऑफ कर दूं, अभी मैं अगर अपने मोबाइल को बैक साइड करूं तो वो जो वाइब्रेशन का साउंड होती है ना, जो वाइब्रेट होता है, मेरा मोबाइल पीछे करता हूं और आवाज आती है, वो आवाज अब से नहीं आएगी, क्योंकि ये ऑन था तो आ रही थी पीछे करने की आवाज। मैंने इसको ऑफ कर दिया है तो अभी मैं अपने मोबाइल को बैक साइड करता हूं तो आवाज नहीं आती है। सही है। यही प्रॉब्लम होती है टच वाइब्रेशन को ऑन करने की। आपने इसे ऑफ कर देना है तो आपको आवाज नहीं आएगी टिक टिक की। सही है। उम्मीद है आप सबको अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा।